देखो बच्चों कैसे चक्री वाला घर इसका ये मशीन तोड़ दे रहा है बच्चों। मत तोड़ो बच्चों, ये देखो कैसे घर तोड़ दिया बच्चों। इसका चक्री वाला घर को मत तोड़ो, मत तोड़ो, चक्री वाले घर को मत तोड़ो। आगे देखिए बच्चों कैसे और क्या क्या ये मशीन तोड़ फोड़ मचाने वाला है बच्चों। देखो बच्चों कैसे हमारे घर को ये पूरा तोड़ दिया बच्चों। देखिए कैसे तोड़ा है बच्चों, पूरा का पूरा हमारे घर को तोड़ गिराया बच्चों। चलिए बच्चों आगे देखिए, मत जाइएगा कहीं बच्चों, पूरा वीडियो जरूर देखिएगा बच्चों, और भी मजा आने वाला है बच्चों। कैसे हमारे घर को तोड़ के ट्रक में सामान लोड करके सारा का सारा लेके जा रहा है बच्चों। देखो बच्चों कैसे जा रहा है, इसको कैसे चला गया बच्चों। चलिए बच्चों इसने मशीन की पार्ट्स भी सारी चोरी कर लिया बच्चों। देखिए बच्चों ये मशीन की पार्ट्स हम ला के लगाते बच्चों, सारी मशीन की पार्ट्स लगा देते बच्चों उसके जगह पे। देखिए बच्चों कितनी मशीन की पार्ट्स भी चोरी कर लिया था। देखिए बच्चों मशीन का पार्ट्स लगाने के बाद हमारी मशीन बन के तैयार हो गई बच्चों। आगे और भी मजा आने वाला है बच्चों, बने रहिए हमारे वीडियो में, जरूर से जरूर देखते रहिए, कहीं जाइएगा नहीं बच्चों। ये देखो बच्चों उसका छोटा सा बाबू कैसे टायर में हवा डाल रहा है बच्चों। टायर में कैसे हवा डाल रहा है, डालने के बाद ये मशीन फिर जाएगी किसी की घर तोड़ने बच्चों। इस मशीन को हमें रोकना होगा बच्चों, घर को तोड़ने से किसी और की घर को ना तोड़ पाए बच्चों। चलिए बच्चों ये मशीन देखिए स्टेज के ऊपर आ गई, इसको बहुत इनाम मिलने वाला है बच्चों, क्योंकि ये किसी का घर तोड़ दिया बच्चों। वहाँ पे नया कुछ और बनने वाला है बच्चों, उसको तोड़ के वहाँ पे कुछ बनेगा, जैसे कि घर बनने वाला है बच्चों, या कुछ और भी बनने वाला है बच्चों। आगे वीडियो में जरूर देखना बच्चों, बहुत मजा आ गया क्या बनता है आगे बच्चों। चलिए बच्चों देखते हैं आगे इस जगह पे क्या बनाया जाता है। फाइनल हमारी मशीन तो तोड़ के आ गई है, और ट्रक जो सामान लोड करके आया था बच्चों उसकी भी पार्ट्स सारी की सारी चोरी हो गई थी बच्चों, क्योंकि चोर ने उसके पार्ट्स को चोरी करके ले गए थे। उसके पार्ट्स को हम लेके आके लगा रहे हैं बच्चों उस ट्रक में, और ट्रक में पार्ट्स लगाने के बाद बच्चों देखिए ट्रक भी बनके तैयार हो गया बच्चों। चलिए बच्चों अब इसमें थोड़ा सा काम है, करा लेते हैं बच्चों भी, क्योंकि ट्रेन डीजल डालने के बाद बच्चों दिखाएंगे आपको आगे का सीन। कहीं मत जाना बच्चों, बने रहना इसी वीडियो पे, और मजा आने वाला है बच्चों। चलो बच्चों देखिए ट्रक भी आगे स्टेज पे खड़ा हो गया बच्चों। स्टेज पे देखिए खड़ा होने के बाद क्या करेगा बच्चों, सारे लोग ताली मार रहे हैं और इसका फोटो खींच रहे हैं बच्चों। कितना एंजॉय कर रहे हैं बच्चों सारे के सारे। चलिए बच्चों अब इसमें थोड़ा सा कहीं भी टूट गया है इसका डाला, जो पीछे का बॉकेट है बच्चों, उसको हम क्लीन कर देंगे ग्राइंडर मशीन से मार के बच्चों। ये देखिए ग्राइंडर मशीन कैसे चला के क्लीन कर दिया गया बच्चों। उसके बाद बच्चों बनके तैयार। चलिए बच्चों हमारे इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद बच्चों। बाय बाय बच्चों।